বিসি বা লোহিত রক্তকণিকা, তারা হচ্ছে লাইফ This call স্প্যান, is now being recorded. লাইফ স্প্যানটা তোমার কোন না 120 ডেজ, হ্যাঁ, আফটার 120 ডেজ ইট উইল বি ডিস্ট্রয়েড, মানে 120 ডেজ পরে তোমার আরবিসিটা নষ্ট হয়েযিব। নষ্ট হেলা পরে আমি কোন করিপারিবা না, তাকে পুণ থর যে হব সেটা কে দরকার করিব না, ইট উইল বি কম্পোস্ট বাই প্রোটিন, এই যে হিমোগ্লোবিন হব, সেই হিমোগ্লোবিনটা কাহা দ্বারা হব না, তোমার এই প্রোটিন দ্বারা হব। সো মোস্ট ইম্পর্টেন্ট, তার মানে সেটা কোন কোচি না, আমার বডিটা কন্টিনিউয়াসলি কোন ওয়ার্ন আউট হচ্ছে, এগেইন তার স্থানের রিপ্লেসমেন্ট হচ্ছে, হ্যাঁ, আমাই ক্লিয়ার টু ইউ? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. দেন সেকেন্ড ফাংশন আসিলা প্রোটিন আজ রেগুলেটরি অ্যান্ড প্রোটেক্টিভ সবস্টান্সেস। রেগুলেটরি কোন না, প্রোটিন আর অলসো পার্ট অফ সম কেমিক্যাল সবস্টান্সেস এসেনশিয়াল ফর দ্য রেগুলেশন অফ ভাইটাল প্রসেসেস। এই যে কহিলি রেগুলেশন অফ ভাইটাল প্রসেসেস, ইট মিনস দ্য হিমোগ্লোবিন হুইচ ইজ এ কনজুগেটেড প্রোটিন, বা এটা গোটে ওয়ান টাইপ অফ প্রোটিন, সেটা কোন করে না, ইট ক্যারিজ অক্সিজেন টু ডিফরেন্ট সেলস অফ দ্য বডি। এ কোন করে না, শরীরর সমস্ত যে কোষ মানে অনেক বা তোমার ব্রেন টিস্যু অনেক সেমানক পাখকু সে কোন করে না, অক্সিজেন ক্যারি করিকি আনিব। সেমতি আমার এনজাইম অছি, হরমোন অছি, সে দে আর অলসো কেমিক্যাল সবস্টান্সেস অ্যান্ড দে অলসো সেমানে কোন হচ্ছেন না, প্রোটিন বাই নেচার। আর এই যে জিনিস গুড়িক হচ্ছে কোন না, ইট ইজ রেগুলেটেড বাই প্রোটিন, মানে দিজ আর দ্য বডি প্রসেসেস যোটা কি তোমার প্রোটিন দ্বারা রেগুলেট হচ্ছে, হ্যাঁ। আর গোটে কোন কুচি না, অ্যান্টিবডি তোমার যেমতি লোহিত রক্তকণিকা বা তোমার রেড ব্লড সেলরে, মু যেমতি কহিলি কি হিমোগ্লোবিন ক্যারিজ করুচি, অক্সিজেন ক্যারিজ করুচি, সেমতি তোমার যোটা তোমার WBC বা হোয়াইট ব্লড সেল, হোয়াইট ব্লড সেল কোন করিব না, ইট উইল প্রোটেক্ট অর ইট ক্রিয়েটস অ্যান্টিবডিজ, মানে আমার যে অ্যান্টিবডিজ গুড়া হচ্ছে সেই অ্যান্টিবডিজ গুড়া কাহা দ্বারা ক্রিয়েট হচ্ছে না, WBC বা হোয়াইট ব্লড সেল বা শ্বেত রক্তকণিকা দ্বারা হচ্ছে। সো অ্যান্টিবডিজ কোন করে না, ইট প্রোটেক্টস আওয়ার বডি ফ্রম ডিফারেন্ট ইলনেস অর অ্যান্ড হুইচ আর প্রোটিন বাই নেচার, হ্যাঁ। সো ফার্স্ট ফাংশন গলা তোমার কেমতি বডি বিল্ডিং করুচি, সেকেন্ড ফাংশন আসিলা প্রোটিন অ্যাজ রেগুলেটরি অ্যান্ড প্রোটেক্টিভ সবস্টান্সেস, থার্ড আসিলা প্রোটিন অ্যাজ ক্যারিয়ার্স। কোন প্রোটিন অ্যাজ ক্যারিয়ার্স না, সম অফ দ্য প্রোটিন অ্যাক্টস অ্যাজ ক্যারিয়ার্স অ্যান্ড হেল্প টু ট্রান্সপোর্ট সার্টেন সবস্টান্সেস ফ্রম ওয়ান প্লেস টু আনাদর। জাস্ট এবে যে মু ডিসকশন কলি যে হিমোগ্লোবিন কেমতি করুচি না, ইট হিমোগ্লোবিনটা কোন করছি না, ক্যারিজ করুচি তোমার অক্সিজেন টু ডিফারেন্ট পার্ট অফ দ্য বডি, হ্যাঁ, সেই যে জিনিসটা সেটা হচ্ছে তোমার প্রোটিন অ্যাজ ক্যারিয়ার্স। থার্ড আসিলা কোন না, এনার্জি গিভিং ফাংশন। এনার্জি গিভিং ফাংশন নে কোন না, 1 গ্রাম অফ প্রোটিন ইলস 4 কিলো ক্যালোরি অফ এনার্জি। গোটে গোটে গ্রাম র প্রোটিন কু আমি যদি ইয়ে করিবা, তাকে মানে কোন সেটা যদি তোমার কোন অক্সিডেশন হব, তাহলে সেথুরু কোন আসিব না, ইট ক্রিয়েটস 4 কিলো ক্যালোরি অফ এনার্জি, হ্যাঁ। সেই 4 কিলো ক্যালোরি এনার্জিটা তোমার কোথায় ইউজ হব না, ফর টিস্যু ডেভেলপমেন্ট, ফর গ্রোথ অ্যান্ড ডেভেলপমেন্ট, ফর বডি বিল্ডিং, ফর রেগুলেশন, এই কাম পাই সেগুলি ব্যবহৃত হইতায়। সো দিজ আর দ্য মেইনলি 4 ইম্পর্টেন্ট ফাংশন অফ প্রোটিন, হুইচ ইজ মেইনলি নেমলি বাই বডি বিল্ডিং, প্রোটিন অ্যাজ রেগুলেটরি অ্যান্ড প্রোটেক্টিভ সবস্টান্সেস, প্রোটিন অ্যাজ ক্যারিয়ার্স অ্যান্ড এনার্জি গিভিং ফাংশন, ওকে। দেন ডাইজেশন অ্যাবজর্পশন ইউটিলাইজেশন। প্রোটিন র ডাইজেশন টা স্টার্ট হচ্ছে কোঠি না, ফার্স্টলি মাউথ রু আমার ডাইজেশন হেলে বি সেটা স্টার্ট, মানে প্রোটিন র ডাইজেশন টা স্টার্ট হই থাকে তো অনলি অন স্টোমাক, হ্যাঁ, স্টোমাক রে অছন্তি ডিফারেন্ট। এবে জাস্ট কইছি এনজাইম কইছিলে, এনজাইম কইছি সেই যে এনজাইম কইলি, সে এনজাইম রে প্রোটিন কো ডাইজেশন করে পাই, দ্যার আর নাম্বার অফ এনজাইম লাইক পেপসিন, রেনিন, পেপসিন এন্ড এনজাইম। রেনিন আর পেপসিন যে কহিলি, রেনিনটা তোমার কোন করে না, কডলিং অফ তোমার ছেনাটাকু ক্ষীরটাকু ছেনারে পরিণত করিব, আর পেপসিনটা কোন করিব না, ইট কনভার্টস যে প্রোটিন সবস্টান্স কু সেটা কোন করিব না, পেপটোন রে পরিণত করিব, হ্যাঁ। তেমনি এটি কোন হচ্ছে না, মানে পার্টলি ব্রেকডাউন হব প্রোটিনটা কোটি না, স্টোমাক রে, তারপরে এগেইন আসিব কোটি কি স্মল ইন্টেস্টাইন। স্মল ইন্টেস্টাইন রে তোমার কোন হচ্ছে না, স্মল ইন্টেস্টাইন রে তোমার সেটা 3 পার্টস রে ডিভিজন হইছি, গোটে তোমার হলা ডিওডিনম, গোটে হলা তোমার জেজুনম, আর গোটে হলা ইলিয়ম। ডিওডিনম রে তোমার যে আছে সেইটিকে আসিব তোমার বাইল রু, বাইল জুস আসতায়, আর গোটে আসিব তোমার প্যানক্রিয়াজ রু আসিব প্যানক্রিয়াটিক জুস, যোথরে কি তোমার গোটে আছে 3টা এনজাইম,
अमाइलेज ट्रिप्सिन लाइपेज एटी जो प्रोटीन रो सब्सटेंस प्रोटीन सब्सटेंस को डाइजेशन करिया पई ओनली ट्रिप्सिन हेल्प करिवो ट्रिप्सिन कन्वर्ट करने कौन करिवो ना जो पेप्सिन टा पेप्टोन रे परिणत करथिला जो प्रोटीन सब्सटेंस को सेटा पेप्टाइड आ पॉलीपेप्टाइड रे परिणत करिवो हला एबे बुझियला ब्रेकडाउन ऑफ पार्टली डाइजेस्टेड प्रोटीन टू स्मॉलर अमीनो एसिड चेन देयर आर प्रोटियोलाइटिक एंजाइम्स कॉल्ड प्रोटियोसिस माने तमरा पेप्सिन टा कौन करिवो ना पेप्टोन प्रोटियोसिस आ पॉलीपेप्टाइड एमति करिवो जोटा को आमे कहू छु ब्रेकडाउन ऑफ बुक्स रे अछि देखिवो ब्रेकडाउन ऑफ अमीनो एसिड चेन्स टू अमीनो एसिड्स फाइनली अदर काइंड्स ऑफ प्रोटियोलाइटिक एंजाइम्स कॉल्ड पेप्टाइड्स एक्शन अमीनो एसिड चेन एंड कन्वर्ट माने लास्ट प्रोडक्ट ऑफ प्रोटीन इज कॉल्ड एज अमीनो एसिड सेथिबे का अमीनो एसिड इज द बेसिक यूनिट ऑफ प्रोटीन माने तम सेटा तमर सिंपल प्रोटीन कहले आमे ओनली बा कोन तो सेटा कोचे सिंपल प्रोटीन बा मौलिक पुष्टि तम बुक रे एटा देइनी क्लासिफिकेशन रे खाली एतिकी जानो जे अमीनो एसिड रो गुण अनुसार प्रोटीन को आमे थ्री टाइप्स रे डिविजन करा जाय थाय सेटा गोटे हले तमर कंप्लीट आ गोटे होची पार्शियली कंप्लीट आ गोटे होची इनकंप्लीट हला सेटा अकॉर्डिंग टू द अमीनो एसिड कंटेंट इन द फूड फूड को आमे तीन भाग रे विभक्त करथाउ तबर कंप्लीट पार्शियली कंप्लीट आउट इनकंप्लीट तापर आसीला तमर को ओरिजिन रो फूड आसी सोर्सेस सोर्सेस रे तमे कहि देली गोटे होची तमर एनिमल ओरिजिन रो मीट फिश मिल्क एग हला आ गोटे मिल्क प्रोडक्ट आ प्लांट्स ओरिजिन रो तमर आसीबो तमर जोटा व्हीट अर्थात सीरियल आ पल्सेस जोटा व्हीट हला राइस हला आ ऑल पल्सेस हला एंड हाफ दे किंतु तमरो प्लांट ओरिजिन दे टिके पुअर क्वालिटी रो रहिची प्रोटीन बट इफ वी मिक्स सीरियल एंड पल्स इट विल गिव बेटर क्वालिटी और गुड क्वालिटी ऑफ प्रोटीन जेमति कि तमरो सीरियल हला चाउल तमरो डाल हला आ पल्स रेड हला डाल सीरियल आ डाल अर्थात तमरो चाउल आ डाली मिसै किना आमे जोटा खिचड़ी करूचू दैट विल प्रोवाइड गुड क्वालिटी ऑफ प्रोटीन ओके बुझिले ना नहीं समस्त कर प्रोटीन टा आज्ञा मैडम देन कम्स टू फैट फैट इज द कंसंट्रेटेड सोर्स ऑफ एनर्जी आमे जति की खाद्य खाउ छु सब थरु हम को एनर्जी अवेलेबल को थरु अधिक होय थाय ना फैट रु एंड इट इज आल्सो कॉल्ड एज लिपिड एटा को आमे एटा को आमे कोन करथाउ ना लिपिड बोली मध्य कहि थाउ एंड दिस फैट इज लाइक प्रोटीन इज कंपोज्ड ऑफ कार्बन ऑक्सीजन हाइड्रोजन एंड नाइट्रोजन बट फैट इज ओनली फैट लाइक कार्बोहाइड्रेट इट कंपोज्ड ऑफ बाय कार्बन ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन हेले बुझिले ना नै तेनु तार गठन रे जेमति तमर कार्बोहाइड्रेट कार्बन ऑक्सीजन हाइड्रोजन को नै गठित एटाई मध्ये से कार्बन ऑक्सीजन हाइड्रोजन को नै गठित ओनली प्रोटीन रे तमर नाइट्रोजन अमाउंट टा रहूची बा नाइट्रोजन मॉलिक्यूल टा रहूची जोथमे का कि एटा अन्य मानक अपेक्षा भिन्न हैना तापर आसीला तमर कोन ना ए जो आमे देखिबा फैट्स टा कोन लिपिड हुची एटा व्हिच इज insoluble in water but soluble in fat and fat solvent अर्थात तमरो जेमति कि इथर अल्कोहल एंजाइम एई तीनटा रे तमरो लिपिड्स ता होची सॉल्युबल बुझला किंतु मेनली आमे को जिंसो रु पाई परबा फैट ना तमरो जते प्रकार रो हला फैट्स ऑयल आ ऑयल सब्सटेंसेस गोटे एग्जांपल दे परबा कि फैट रो फैट रे एग्जांपल कोन फैट और लिपिड्स रे चिकन ऑयल ऑल द ऑयल सीड हला तमर वेजिटेबल ऑयल हला तापर तमर एनिमल फैट्स हला तापर तमर जो जत्ते प्रकार वाटर बटर घी एगुडा सब आसी जीव तमर सॉरी नट्स हां ऑल नट्स आसी जीव कैजू नट्स जो थरे तमर बहुत परिमाण रे तमर एनर्जी तेनु सेटा कोन करथे ना बहुत परिमाण रो एनर्जी प्रोवाइड करते जेमती तुमको मुझे कही जे प्रोटीन रा बेसिक यूनिट है अमीनो एसिड सेमती फैट रा बेसिक यूनिट हूँ फैटी एसिड आउ ग्लिसेरल है ना फैटी एसिड आउ ग्लिसेरल द मेजर कंस्टिट्यूएंट ऑफ ऑल फैट्स एंड ऑयल्स आर फैटी एसिड एंड ग्लिसेरल आउ गोटे सिंपल फैट बा लिपिड को आम कौन कही था ना ट्राइग्लिसराइड
बुझ सिंपल ये को आमे कौन कही था ना ट्राइग्लिसराइड से जो ट्राइग्लिसराइड कहले ट्राई मींस थ्री देयर आर थ्री फैटीज देखो तुम बुक से थी वन ग्लिसरल जो फैट लेता है जी वो गोटे साइड में मैडम ग्लिसरल स्पीकर टिके भलो सुभा जाउनी हां सुभुनी तो साउंड जोर पूरा करछे स्पीकर टिके मैडम मैंने एबे ठीक अछि मैडम एबे ठीक अछि तो कहू छी तार मेन है कौन ना ट्राइग्लिसराइड हूँ तुम सिंपल फैट बा तुम जोटा कि आम सिंपल लिपिड बोली कही था सही ट्राइग्लिसराइड रे कौन थी ना देर आर थ्री नंबर ऑफ फैटी एसिड एंड वन नंबर ऑफ ग्लिस बुक रे देखा दे, गोटे साइड रे ग्लिसरल अच्छी आ गोटे साइड रे फैटी एसिड अच्छी दैट इज कॉल्ड एज ए जो जिनसे टो आम कही था ट्राइग्लिसराइड व्हिच इज कंपोज्ड ऑफ बाय टेकिंग वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लिसरल एंड थ्री मॉलिक्यूल ऑफ फैटी एसिड है एटा को आम कहू ट्राइग्लिसराइड तेणु ट्राइग्लिसराइड है तुम जोटा कि सिंपल फैट बा सिंपल लिपिड एवं सेटा कौन कौ थ्रू तैयारी होची ना तुम तैयारी होची फैटी एसिड और ग्लिसरल रो आमे जत्ते प्रकार रो लिपिड बा फैट जातीय जिंस खाइबा सेटा कौ थी के हजम हबो ना सबु तक हजम आफ्टर डाइजेशन इट विल कन्वर्ट इनटू फैटी एसिड एंड ग्लिसरल देन इट विल बी यूटिलाइज्ड बाय योर बॉडी तापर जाइकि ना आम शरीर ताको एब्जॉर्ब करिबो बा ताको कौन करिबो असिमिलेशन करिबो बा देन इट विल बी यूज्ड बाय योर बॉडी बेसिकली आमे टोटल जदि आम 100% ऑफ आमर खाद्य खाऊ से खाद्यर 70% आसीजीबो किए ना कार्बोहाइड्रेट 20% आसीजीबो तमरा प्रोटीन आउ 10% आसीबो किए ना तमरा फैट बिकॉज़ फैट इज ए कंसंट्रेटेड सोर्स ऑफ एनर्जी एंड इट प्रोवाइड्स मोर एनर्जी इन कंपैरिजन टू प्रोटीन आउ कार्बोहाइड्रेट हैला फूड सोर्सेस से देखो फूड सोर्स रे आसीला तमरा घी वनस्पति घी देन ऑल टाइप ऑफ ऑयल तापरे सोया ऑयल कोकोनट ऑयल तापरे जेते प्रकार रो अछि नट्स अछि एलमंड कैजू नट ग्राउंड नट कोकोनट एगुडा एथि सबु आसीबो सोर्सेस रे आसीबो तमरा फूड सोर्स रे एगुडा तापरे कम टू द मेन फंक्शन लिपिड रो फंक्शन कोन द टर्म फैट मे बी एसोसिएटेड माने व्हिच इज माने जदी आमे एमती देखिबा तार मेन फंक्शन ला इट प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी और सोर्स ऑफ एनर्जी फार फ्रॉम द बिगिनिंग आई एम टेलिंग दैट फैट इज ए कंसंट्रेटेड सोर्स ऑफ एनर्जी काहे कि नाउ व्हेन कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन प्रोवाइड्स 4 किलो कैलोरी ऑफ एनर्जी इट प्रोवाइड्स 1 ग्राम ऑफ फैट प्रोवाइड्स 9 किलो कैलोरी ऑफ एनर्जी माने तार डबल कार्बोहाइड्रेट आउ प्रोटीन केते प्रोवाइड करछंती 4 किलो कैलोरी प्रोवाइड करछंती कौन भूली गले ना कौन कार्बोहाइड्रेट आउ प्रोटीन तमे केते 1 ग्राम ऑफ प्रोटीन आउ कार्बोहाइड्रेट प्रोवाइड्स 4 किलो कैलोरी ऑफ एनर्जी इन कंपैरिजन टू दैट तमरा फैट प्रोवाइड करती ना 9 किलो कैलोरी सो दिस इज द डबल ऑफ अमाउंट ऑफ एनर्जी सप्लाइड बाय ग्राम ऑफ कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन सो ओनली ए स्मॉल अमाउंट ऑफ फैट इज यूज्ड टू मीट द एनर्जी नीड्स मोस्ट ऑफ द एक्सेस फैट इज स्टोर्ड इन द बॉडी कोठी बॉडी रे तमरा सेटा रहिबो ना एडिपोज टिश्यू रे रहिबो हैला एडिपोज टिश्यू इज कोटि कोट से एडिपोज टिश्यू गोटे तंतु भळिया रही ताको ओडिया रे कहउछि मेदाळ तंतु मेदाळ तंतु रे ता कोड रहइबो ना अंडर द स्किन एब्डोमिनल रीजन अमंग अदर्स माने जेते बेले हमर एक्सेस अमाउंट रो फैट हेजिबो दैट विल बी कन्वर्टेड इनटू फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल एंड दैट विल बी स्टोर्ड इन द एडिपोज टिश्यू फॉर फ्यूचर यूज जेते बेले एक्सेस अमाउंट रो हमर शरीर रे हेजिबो तार सेटा कोड रहइबो ना तमार एडिपोज टिश्यू रे स्टोर्ड होइके रहइबो काहे कि ना आमे जो डेली खाउचे कार्बोहाइड्रेट फूड से कार्बोहाइड्रेट फूड्स रो आमको जो मिलुचे एनर्जी से एनर्जी टा बेसी यूज हबो कोठी ना आमे डे टू डे एक्टिविटीज आमर जो जो विभिन्न प्रकार रो काम करछु सेई काम रे व्यवहारित होई थाय हैला सेकंड फंक्शन आसो सैटिएटी फंक्शन सैटिएटी फंक्शन माने एटा कोन करूची ना सपोज माने आमे इवनिंग रे तमे बहुत गोटे फ्राइड फ्रूट्स खाइ फ्रूट्स गुडा खाइछ तमको इजीली भोक लागे ना डेरे भोक लागे भोक धर लागे आमे नहीं लेट रे भोक लागे भोक लागे नाही बिकॉज़
फैट टेक्स मोर टाइम टू डाइजेस्ट इन आवर बॉडी माने इन कंपैरिजन टू प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट एटा जेहेतु ऑयली बहुत थाए ऑयल फूड्स गुड़ा डाइजेशन हवा पई बहुत समय दरकार कर नहीं थाए काहे कि ना तार डाइजेशन पई सेटा प्रथमे इमल्सिफिकेशन हबो काहा द्वारा ना बाई तमरो लिवर रु बाइल जूस गोटे पित्त रस टा क्षरण होई थाए से बाइल जूस टा कोन करिवो ना सब प्रकार रो फैट को ताको पूरा इमल्सिफिकेशन करिवो। इमल्सिफिकेशन माने एकदम छोटो छोटो कणारे परिणत करिवो छोटो छोटो बुंदारे परिणत करबा को कहो आउची इमल्सिफिकेशन बा इमल्सिफाई। तेनु से इमल्सिफिकेशन हेला परे जाई कि तमरो फैट टा इंटेस्टाइन रे हजम होई थाए तेनु जेहेतु एटा बहु समय हजम को लागे तेनु हमको डेरी रे भूख लागे सेटा को आउची दिस इज बिकॉज़ फैट्स रिमेन्स लॉन्गर इन द स्टोमक एंड टेक मोर टाइम टू डाइजेस्ट हेंस लाइक फाइबर फैट्स आल्सो गिव सैटिएटी वैल्यू। तापर तमरो कहउची इन्सुलेशन एंड पैडिंग। इन्सुलेशन एंड पैडिंग कहले कौन ना आमर जोटा आमर इनर ऑर्गन सब अच्छी फॉर एग्जांपल हार्ट है तुमर किडनी है कि लंग्स है तार स्टोमक है तार ऊपर जोटा तुम गोटे मस्कुलर लेयर रोची हुई इज कंपोज बाय दिस टेक बाय तुम फैट को लेकिन रोच तेणु जेहेतु गोटे लेयर्स गोटे मसल्स लेयर स्टोर रोचे स्किन से कौन कर इट एक्ट्स एज एन इन्सुलेटर अर्थात तुम्हार हार्ट रे गोटे मस्कुलर लेयर रही कि तुम स्टोमक रे गोटे मस्कुलर लेयर रही जहाद्वारा कि हटात किडनी है कि लिवर है ताऊपर जेहेतु तुम मस्कुलर गोटे लेयर रही इट एक्ट्स एज ए इन्सुलेटर सो गोटे हटात इंजुरी है कि गोटे मड है से सांगे सांग इफेक्ट पकाए ना जेहेतु यहाँ गोटे पैड भाया कम करें हेला बुझ पार्छन ना ए लेयर ऑफ फैट इज आल्सो प्रेजेंट अराउंड द वाइटल ऑर्गन्स उटा मु डिस्कस कली लाइक किडनी एंड हार्ट दी सर्व एज ए पैडिंग एंड प्रोटेक्ट्स देम अगेंस्ट हटात गोटे इंजुरी हवा हेले भी किछ असुविधा हुए ना कहीं ना जेहेतु एटा गोटे इन्सुलेशन बा गोटे पैडिंग भली काम करथाय। ओके क्लियर हेला सोर्स ऑफ एनर्जी सैटिएटी वैल्यू इन्सुलेशन एंड पैडिंग। नेक्स्ट यस नेक्स्ट मतला इट इज ए सोर्स ऑफ एसेंशियल फैटी एसिड। मु एबे जस्ट कहितली जे तमरो जेमती एसेंशियल अमीनो एसिड अछि सेमती एसेंशियल फैटी एसिड अछि हला एसेंशियल अमीनो एसिड जेमती आमे फूड रु पाइबा दरकार सेमती एसेंशियल फैटी एसिड भी दरकार जेहेतु फैट कोन करछि ना इट आल्सो और इट सर्व्स एज ए सोर्स ऑफ एसेंशियल फैटी एसिड व्हिच आर वेरी इंपोर्टेंट व्हिच हैव ए इंपोर्टेंट फंक्शंस इन आवर बॉडी। ता लास्ट फंक्शन में कौन ना इट क्यारिज आमर नेक्स्ट क्लास तुमको विटामिन्स पढ़े विटामिन्स रे विटामिन्स आर डिवाइडेड इनटू टू ग्रुप्स गोटे तुम फैट सॉल्युबल विटामिन आ गोटे तुम वाटर सॉल्युबल विटामिन है फैट सॉल्युबल विटामिन जो कहली सेटा कौन ना फैट सॉल्युबल विटामिन पे फैट इज रिक्वायर्ड सो सम विटामिन्स आर सॉल्युबल इन फैट एंड टर्म फैट सॉल्युबल विटामिन एई जो कहली फैट सॉल्युबल विटामिन से फैट सॉल्युबल विटामिन्स पाई फैट सर्व्स एज ए कैरियर्स ऑफ दीज फैट सॉल्युबल विटामिन्स इन द बॉडी एंड आल्सो एड इन देयर अब्जॉर्प्शन। तेनु फॉर द अब्जॉर्प्शन ऑफ फैट सॉल्युबल विटामिन आमर कौन आवश्यक होइथाय ना फैट और लिपिड इज एसेंशियल हैला बुझिले ना नहीं फंक्शन ऑफ फैट ऑल ऑफ क्लियर मैम दी प्रकार जो विटामिन्स कल होना फैट सॉल्युबल विटामिन आउट वाटर सॉल्युबल मुक डिस्कस कर नेक्स्ट क्लास डिस्कस करबी आ गोटेला वाटर सॉल्युबल विटामिन हैला तमरो विटामिन सी रो ना जानिछ विटामिन सी अस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी आ विटामिन बी कॉम्प्लेक्स B1 B2 B6 B3 एगुडा सब आसीबो तमरो वाटर सॉल्युबल हैला सो फैट रो तमरो जानिलो एबे नाउ कम टू डाइजेशन एब्जॉर्प्शन एंड यूटिलाइजेशन। जेमती तमरो प्रोटीन आउ कार्बोहाइड्रेट रो डाइजेशन एब्जॉर्प्शन आउ यूटिलाइजेशन होची सेमती फैट रो मध्ये होइथाय केमती ना इन द प्रोसेस ऑफ डाइजेशन फैट्स आर ब्रोकन डाउन फैटी एसिड आउ ग्लिसेरॉल से माने सबुटा जोटा सिंपल लिपिड रे कन्वर्ट हेला परे जो बॉडी ताको असिमिलेशन करिवो बा बॉडी ताकी यूटिलाइजेशन करिवो सेटा कोथरे यूटिलाइजेशन करिवो ना ग्लिसेरॉल आउ फैटी एसिड रे करिवो आउ जो दीटा मेन एंजाइम व्हिच हेल्प्स इन द डाइजेशन ऑफ फैट दैट इज कॉल्ड एज पैनक्रियाटिक लाइपेज आउ गोटे तुम है लाइपेज इन द गैस्ट्रिक जूस अर्थात
ଷ୍ଟୋମାକ୍ ରେ ଗୋଟେ ଅଛି ଏନଜାଇମ୍, ସେଟାକୁ କୁହା ହଉଛି ଲାଇପେଜ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ପାନକ୍ରିଆଟିକ ପାନକ୍ରିଆଟିକ ଜୁସ୍ ରେ ଅଛି ଲାଇପେଜ୍, ସେଇ ଦୁଇଟା ଯାକ ଲାଇପେଜ୍ କଣ କରନ୍ତି ନା ଫ୍ୟାଟ କୁ କନଭର୍ଟ କରିଥାନ୍ତି ତମର ସିମ୍ପଲ ଲିପିଡ୍ ରେ, ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ଆଜ୍ ଫ୍ୟାଟ, ଫ୍ୟାଟି ଏସିଡ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ତମର ଗ୍ଲିସେରଲ ହେଲା। ଆଉ ଫ୍ୟାଟ୍ସ ଆର୍ ଇନସଲ୍ୟୁବଲ୍ ଇନ୍ ୱାଟର ଏ ସିକ୍ରେସନ। ହଁ ଏଇ ଯୋଉ ଏବେ ଜଷ୍ଟ ଯୋଉ କହିଲି, ଯେହେତୁ ତମର ଫ୍ୟାଟଟା ଇନସଲ୍ୟୁବଲ୍ ଇନ୍ ୱାଟର, ମାନେ ତମେ ତେଲକୁ ନବ ପାଣିରେ ପକେଇବ, ସେଟା ମିଶିବ ନା ମିଶିବନି, ଇଟ୍ ୱିଲ୍ ସେଟା ଫ୍ଲୋଟ୍ ମ୍ୟାମ୍। ହଁ ଫ୍ଲୋଟ୍ କରିବ, ତା ମାନେ କଣ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ନଟ୍ ମିକ୍ସ ୱିଥ୍ ୱାଟର। ସୋ ଯେହେତୁ ଏଟା ମିକ୍ସଡ ହଉନି ୱାଟର ରେ, ଆମର ଯେତେବେଳେ ପେଟ ଭିତରକୁ ଯିବ, ତମର ଷ୍ଟୋମାକ କୁ ଯିବ, ଦେନ୍ ସ୍ମଲ୍ ଇଣ୍ଟେଷ୍ଟାଇନ୍ କୁ ଯିବ, ପାନକ୍ରିଆଟିକ୍ ଜୁସ୍ ସହିତ ଯେତେ ଏଇ ଯୋଉ ଲାଇପେଜ୍ ସହିତ ମିଶିବ, ମିଶିଲେ ବି ସେଟା କଣ ହବ ନି, ହଜମ ହବ ନାହିଁ। ମାନେ ସେଥିପାଇଁ କା ଦରକାର କିଏ ନା, ତମର ଲିଭରରୁ ଗୋଟେ ରସ କ୍ଷରଣ ହେଇଥାଏ, ବା ଜୁସ୍ କ୍ଷରଣ ହେଇଥାଏ, ପିତ୍ତ ରସ, ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ ପିତ୍ତ ରସ, ପିତ ବାଇଲ ଜୁସ୍, ୟେସ୍ ମ୍ୟାମ୍, ୟେସ୍ ମ୍ୟାମ୍, ୟେସ୍ ମ୍ୟାମ୍। ସେଇ ଯୋଉ ବାଇଲ ଜୁସ୍ ଟା ତମର ଜାଣିଛ କୋଉଠି ଷ୍ଟୋର ହୁଏ, ଇନ୍ ଦା ଗଲ୍ ବ୍ଲଡର, ଗଲ୍ ଯକୃତ ଲିଭର ରୁ ଆସିକି ତମର ପିତ୍ତ କୋଷ ଅଛି, ତାକୁ କୁହାଯାଉଛି ଗଲ୍ ବ୍ଲଡର। ଗଲ୍ ବ୍ଲଡର ନାଁ ଶୁଣିଥିବ ସମସ୍ତେ, ଗଲ୍ ବ୍ଲଡର ରେ ତମର ସେଇ ଯୋଉ ଜୁସ୍ ଟା ସେଟା ବାଇଲ ମାନେ ଲିଭର ରୁ ଝରିବ, ଝରିକି ବାଇଲ ଜୁସ୍ ଟା ଆସିକି ଷ୍ଟୋର ହେଇ ରହିବ କୋଉଠି ନା ତମର ସେଇ ଯୋଉ କହିଲି ତମ ଗଲ୍ ବ୍ଲଡର ରେ। ଯେତେବେଳେ ଫ୍ୟାଟ ଜିନିଷ ଆସିବ ସେତେବେଳେ ସେ କଣ ହବ ନା, ବାଇଲ ର ଡକ୍ଟ ଅଛି, ମାନେ ପିତ୍ତ ବାହି ନଳୀ ଅଛି ବା ବାଇଲ ଡକ୍ଟ ଅଛି, ସେ ଡକ୍ଟ ରେ ଆସିକିନା କୋଉଠିକି ପହଞ୍ଚିବ ନା, ତମର ଆସିକିନା ଅଗ୍ନାଶୟ ବା ପାନକ୍ରିଆସ ରେ ଆସିକିନା ପହଞ୍ଚିବ, ଏ ସରି ଡିଓଡିନ ଗ୍ରହଣରେ ପହଞ୍ଚିବ। ସେଠି ପହଞ୍ଚିଲା ପରେ ବାଇଲ ଜୁସ୍ କଣ କରିବ ନା, ଯେତେ ପ୍ରକାରର ଆମେ ଫ୍ୟାଟ ଖାଇଛୁ ତାକୁ ସବୁ ଛୋଟ ଛୋଟ ବୁନ୍ଦା, ଜଷ୍ଟ ଏବେ ମୁଁ କହୁଥିଲି ଛୋଟ ଛୋଟ ବୁନ୍ଦାରେ ପରିଣତ କରିବ। ଏଇଠି ତମର ଅଛି ପଢିବ ଡାଇଜେସନ, ଆବଜର୍ପସନ ଆଉ ୟୁଟିଲାଇଜେସନ, ଦେଖିବ ଲେଖିଛି ଏ ସିକ୍ରେସନ ଫ୍ରମ ଦ ଲିଭର କଲ୍ଡ ବାଇଲ ହେଲ୍ପସ ଇନ୍ ଦ ଫ୍ୟାଟ ଡାଇଜେସନ ବାଇ ବ୍ରେକିଂ ଫ୍ୟାଟ ଇନ୍ ଟୁ ସ୍ମଲ୍ ଡ୍ରପଲେଟ୍ସ। ମୁଁ ଏବେ ଜଷ୍ଟ କହୁଥିଲି ତାକୁ ଛୋଟ ଛୋଟ କଣରେ ପରିଣତ କଲା ପରେ ଦିଜ୍ ଫ୍ୟାଟ ଡ୍ରପଲେଟ୍ସ ଆର ଦେନ୍ ଡିସପର୍ସଡ ଇନ୍ ଦ ଲିକ୍ୱିଡ ଡାଇଜେଷ୍ଟିଭ ଜୁସ୍ ଆଣ୍ଡ ଆର୍ ଇଜିଲି ଆକ୍ଟେଡ ଅପନ୍ ବାଇ ଏନଜାଇମ୍। ଯେତେବେଳେ ଛୋଟ ଛୋଟ କଣରେ ପରିଣତ ହେଲା ପରେ ଲାଇପେଜ୍ ଦ୍ୱାରା ସେଟା କଣ ହବ ନା, ହଜମ ହବ। ସିନ୍ସ ବାଇଲ ଇଜ୍ ନଟ୍ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଇନ୍ ଦ ଷ୍ଟମାକ୍, ଦ ଆକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଗ୍ୟାଷ୍ଟ୍ରିକ ଲାଇପେଜ୍ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଭେରି ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ। ତମର କଣ ହୁଏ ନା, ଯେତେବେଳେ ଆମର ଖାଦ୍ୟ କ୍ଷୁଦ୍ରାନ୍ତ୍ର ବା ସ୍ମଲ୍ ଇଣ୍ଟେଷ୍ଟାଇନ୍ କୁ ପଳେଇ ଆସିବ, ସେ ସ୍ମଲ୍ ଇଣ୍ଟେଷ୍ଟାଇନ୍ କୁ ର ଗୋଟେ ପୋର୍ସନ୍ କୁ ପ୍ୟାନ ତମର ଯୋଉ ଅଗ୍ନାଶୟ ବା ଡିଓଡିନମ୍ କୁ ସେଇଠି ବାଇଲ ଜୁସ୍ ଆସିଥିବାରୁ ତମର ଫ୍ୟାଟଟା ହଜମ ହେଇପାରିଥାଏ। କିନ୍ତୁ ଷ୍ଟୋମାକକୁ ବାଇଲ ଜୁସ୍ ନ ଆସିବା ଯୋଗୁଁ ବାଇଲ ଯୋଉ ଲିପିଡ୍ ବା ସ୍ନେହ ସାରର ଏତେ ହଜମ ହୋଇପାରେ ନାହିଁ ଠିକସେ, ହେଲା। ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଦ ରିଜିନ୍ ହ୍ୱାଇ ଫ୍ୟାଟ୍ସ ଆର୍ ଚିଫ୍ଲି ଡାଇଜେଷ୍ଟେଡ୍ ଇନ୍ ଦ ସ୍ମଲ୍ ଇଣ୍ଟେଷ୍ଟାଇନ୍, ହୁଏ ପ୍ୟାନକ୍ରିଆଟିକ୍ ଲାଇପେଜ୍ ବ୍ରେକ୍ସ ଦେମ୍ ଇନ୍ ଟୁ ଗ୍ଲିସେରଲ୍ ଆଣ୍ଡ ଫ୍ୟାଟି ଏସିଡ୍, ହେଲା। ବୁଝିଲ ନା ନାଇଁ କେମିତି ତମର ଡାଇଜେସନ୍ ହଉଛି ଫ୍ୟାଟ୍ର, ଦ ଏଣ୍ଡ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଅଫ୍ ଫ୍ୟାଟ୍ ଡାଇଜେସନ୍ ଗ୍ଲିସେରଲ୍ ଆଣ୍ଡ ଫ୍ୟାଟି ଏସିଡ୍ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଇନ୍ ଦ ଇଣ୍ଟେଷ୍ଟାଇନ୍ ମୁଭ୍ ଇନ୍ ଟୁ ଇଣ୍ଟେଷ୍ଟାଇନାଲ ସେଲ୍, ଦ ଫ୍ୟାଟି ଏସିଡ୍ କ୍ୟାନ୍ ନଟ୍ ଏଣ୍ଟର ଇଣ୍ଟେଷ୍ଟାଇନାଲ ସେଲ୍ ସଚ୍ ଆଜ୍ ବାଇଲ ସଲ୍ଟ ପ୍ଲେସ୍ ଆନ୍ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ରୋଲ୍ ଇନ୍ ଫ୍ୟାଟ୍ ଆବଜର୍ପସନ୍। ତା ଛଡ଼ା ବାଇଲ ଜୁସ୍ ସହିତ ପିତ୍ତ ରସ ସହିତ ପିତ୍ତର ଲବଣ ମଧ୍ୟ ରହିଛି, ଯୋଉମାନେ କି କଣ କରନ୍ତି ମଧ୍ୟ ଫ୍ୟାଟ ଆବଜର୍ପସନରେ ସାହାଯ୍ୟ କରିଥାନ୍ତି। ଅଲପ କ୍ଲିଅର, ୟେସ୍ ମ୍ୟାମ୍। ଦେନ୍ ଫ୍ୟାଟି ଏସିଡ୍ ଆଣ୍ଡ ଗ୍ଲିସେରଲ, ଦେନ୍ ଏଇଟା କଣ ହବ, ତାପରେ ଫ୍ୟାଟି ଏସିଡ୍ ଆଉ ଗ୍ଲିସେରଲ ଯେତେବେଳେ ରହିଲା ସେଟା ହଉଛି ତମର ପୁରା ସରଳ ହେଇଗଲା, ସିମ୍ପଲ ହେଇଗଲା ଲିପିଡ୍, ସେଇଟା ତାପରେ କଣ ହବ ନା, ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟେଡ୍ ଫ୍ରମ୍ ଦ ଇଣ୍ଟେଷ୍ଟାଇନାଲ ସେଲ୍, ମାନେ ତମର ଯୋଉ କ୍ଷୁଦ୍ରାନ୍ତରର ସବୁ କୋଷ ଗୁଡା ଅଛି, ତାର ଯୋଉ କଣ ତାକୁ ୱାଲ୍ କୁହାଉଛି, ପ୍ରାଚୀର କୁହାଉଛି, ସେଠୁ ମିଶିବ କାହା ସହିତ, ଟୁ ଦ ବ୍ଲଡ୍ ସର୍କୁଲେସନ। ବ୍ଲଡ୍ ରେ ମିଶିଲା ବେଳକୁ ପୁରା ତମର ଫ୍ୟାଟ ହଉ, କାର୍ବୋହାଇଡ୍ରେଟ, ପ୍ରୋଟିନ ହଉ, ସେମାନେ ସମସ୍ତେ ଏକଦମ ସିମ୍ପ୍ଲିଫାଇ ହେଇଯାଇଥାନ୍ତି, ମାନେ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ରୁ, ଯେମିତିକି ଧର ତମେ ଗୋଟେ ମଟନ ମାଂସଟାକୁ ଚୋବେଇ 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 ଏକଦମ ନରମ କଲା ପରେ ପେଟକୁ ବାହାର ଯାଉଛି, ସେଇଟା ହଜମ ହବା ପାଇଁ ପୁରା କମ୍ପ୍ଲିଟଲି ସେଟା ସିମ୍ପ୍ଲିଫାଇ ହେଲା ପରେ ତାକୁ ଆମ ସେଟା ବ୍ଲଡ୍ ରେ ମିଶିବ, ତାପରେ ଯାଇକି ଶରୀରକୁ ତମର ଏନର୍ଜି ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ କରିବ, ହେଲା। ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଆବାଉଟ ଦ ଡାଇଜେସନ, ଆବଜର୍ପସନ ଆଣ୍ଡ ୟୁଟିଲାଇଜେସନ, ହେଲା। ଏଇଠି ଦେଖ ଗ୍ଲସରୀରେ ଅଛି ତମର, ଦେଖ ଯୋଉମାନଙ୍କର ଡାଉଟ ରହିବ, ରହିଛି ଏସେନ୍ସିଆଲ ଆମିନୋସିଡ୍ଟା କଣ, ଦ ଆମିନୋସିଡ୍ ହ୍ୱିଚ୍ କ୍ୟାନ୍ ନଟ୍ ବି ସିନ୍ଥେସାଇଜ୍ଡ ଇନ୍ ଦ ବଡି ହେନ୍ସ ହାଭ୍ ଟୁ ବି ପ୍ରୋଭାଇଡେଡ୍ ଇନ୍ ଦ ଡାଏଟ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ଆଜ୍ ଏସେନ୍ସିଆଲ ଆମିନୋସିଡ୍, ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଏଇଟା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଡ଼େ। ଦେନ୍ ଫ୍ୟାଟି ଏସିଡ୍ ଆନ୍ ଅର୍ଗାନିକ କମ୍ପାଉଣ୍ଡ କମ୍ପୋଜ୍ ଅଫ୍ କାର୍ବନ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ଇନ୍ କମ୍ବିନେସନ୍ ୱିଥ୍ ଗ୍ଲିସେରଲ ଫ୍ୟାଟି ଏସିଡ୍ ଫ୍ରମ୍ ଫ୍ୟାଟ, ହେଲା। ହରମୋନ୍ ହଉଛି କଣ ନା, ସିକ୍ରେସନ୍ ଫ୍ରମ୍ ଗ୍ଲାଣ୍ଡ ହ୍ୱିଚ୍ ଟ୍ରାଭେଲ୍ସ ଥ୍ରୁ ଦ ବ୍ଲଡ୍ ଟୁ ସ୍ପେସିଫିକ ଟାର୍ଗେଟ ଅର୍ଗାନ୍ସ ଟୁ ଏକ୍ସର୍ଟ ଦେୟାର ସ୍ପେସିଫିକ ଇଫର୍ଟସ,
हेला हीमोग्लोबिन कौन हीमोग्लोबिन इज ए प्रोटीन कंटेंट कंपाउंड प्रेजेंट इन द ब्लड व्हिच हेल्प्स टू कैरी ऑक्सीजन टू डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द सेल नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड हेला द अमीनो एसिड व्हिच इज नॉट सिंथेसाइज्ड व्हिच कैन बी सिंथेसाइज्ड बाय योर बॉडी एंड डज नॉट हैव टू बी प्रोवाइडेड बाय द फूड मन सेटा हमको फूड रो आवश्यक दरकार नाही हेला ट्राइग्लिसराइड कहिछि ए मॉलिक्यूल ऑफ फैट व्हिच इज मेड ऑफ ग्लिसरॉल एंड थ्री फैटी एसिड ए क्वेश्चन सब जो अच्छे टिके टिके से गुडा सब निजे निजे देखि दियो ब्लॉक 1 ता ब्लॉक 1 तमर कंप्लीट हे गला तापर जो ब्लॉक 2 ता अछि मु नेक्स्ट क्लास रे डिस्कस करबि जो थरे कि अछि मेनली तमर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आजि तमको जो पढ़ाला माइक्रो न्यूट्रिएंट्स रे प्रोटीन फैट कार्बोहाइड्रेट वाटर पढ़ेला मेगुडा सब मेजर एलिमेंट को आउछि आ माइनर रे तमर आसीबो मिनरल सब विटामिंस हैला ओके मैडम क्लास में कौन कौन डिस्कशन है थी ला मैंने को टॉपिक रे छोटे पर तमरो डिस्कशन करथिले कार्बोहाइड्रेट हैला तापर तमरो न्यूट्रिशन कौन न्यूट्रिएंट न्यूट्रिशन तापर फूड फूड न्यूट्रिएंट्स न्यूट्रिएंट न्यूट्रिशन देन फंक्शन ऑफ फूड कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन प्रोटीन तो आज डिस्कस कली एतक वाटर हेतिला आज तमरो सरी गला कंप्लीटली तमरो वर्तमान कौन कौन सला प्रोटीन फैट वाटर आउ तमरो कार्बोहाइड्रेट हला फंक्शन ऑफ फूड तक सरला परे तमरो इना सरीबो नेक्स्ट क्लास रे मु माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जा तो तमरो छि मिनरल्स आउ विटामिंस मिनरल्स पढे हला ओके नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट क्लास रे हला ओके मैम थैंक यू थैंक यू थैंक यू मैम ଏନସି ର ଆସାଇନମେଣ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ସ ଆସିଲାଣି କି 2000 ଆମ ଜୁନ୍ ସେସନ୍ ପାଇଁ ଜୁନ୍ 2021 ପାଇଁ କେବେ ଆସେ କି ସେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଗୁଡ଼ା ମାନେ ଫେବୃଆରୀ ତ ହେଇଗଲାଣି ଆସିନାଇ ଯାଇକି प्रिपरेशन अंडर प्रोग्रेस असाइनमेंट मार्क अच्छी है जी अच्छा ओके ओके ପ୍ରମୋସନ୍ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲରେ ହେବନି ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ପାଇଁ ଏକ୍ଜାମ୍ ହେବ ପ୍ରମୋସନ୍ କେବଳ ଥିଓରି ପେପର୍ରେ ହେବ